हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एएस अनुराग यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे यूनिवर्स की आवाज़ कैसे आती है। आपको जानकर हैरानी होगी, हमारी अर्थ की भी आवाज़ है, उसे हम आज सुनेंगे। बुध ग्रह की आवाज। शुक्र ग्रह की आवाज। हमारी पृथ्वी की आवाज। मंगल ग्रह की आवाज। गुरु ग्रह की आवाज। शनि ग्रह की आवाज। यूरेनस ग्रह की आवाज। नेपच्यून ग्रह की आवाज। सूर्य की आवाज। प्लूटो की आवाज। चंद्र की आवाज। ब्रह्मांड की आवाज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक करो और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर ज़रूर से ज़रूर सेलेक्ट कर देना। टेक केयर।